हेलो सर। सो गए सर? सो श्रेष्ठा एक्चुअली कुछ इनका जो है फ़ोटो खींचती हैं। वो 2 दिन से वॉक पे जा रही हैं, तो वो ऐसा जैसे हम लोग सोए रहते हैं ना और सिर्फ अपने सिर को उठाते हैं, तो ऐसे ही। वेलकम बैक टू द लेटेस्ट एपिसोड ऑफ गोरेगांव टू कांदीवली टू गोरेगांव गाइस। 3:55 PM इट इज़ ट्यूसडे 15 अक्टूबर 2019। 34 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर इट इज़। या काफ़ी ज़्यादा गर्मी है, बट इट्स ओके। सो चला जाए। सो यो एंड ये वेपर जो है जा रहा है, लेकिन धीरे धीरे जा रहा है। ठीक है, आप समय ले लीजिए सर अपना। ए चाचा, सो लेट्स गो। सो गाइज़, ये सफ़र कांदीवली तक है, तो आई विल बी स्पीकिंग ओनली व्हेन आई विल फाइंड समथिंग टू स्पीक। रेस्ट ऑफ द प्लेस यू जस्ट एन्जॉय द व्यू। आई होप दैट वॉन्ट affect you. That won't. तो टॉकिंग अबाउट हमारे सिर में जो है थोड़ी दर्द हो रही है। पहले ऐसा यहाँ पर से ब्रेकर क्यों हटा दिया गया? पहले एक्चुअली मे बी मैं ये चीज़ पहले भी डिस्कस किया हूँ, फिर से बता देता हूँ कि अभी हमें जो है चश्मा लग गया है। ओके, और चश्मा लगने की वजह से अभी हमारा हाल कुछ ऐसा हो गया कि एक भी सेकंड में चश्मे के बिना ना आई डोंट फील सो ग्रेट। मतलब थोड़ी सर जो है वो भारी लगने लगता है और थोड़ा अजीबोगरीब फील होने लगता है। सो इसलिए इनफैक्ट आप देखिए, अभी भी मैं अंदर में चश्मा पहना हुआ है। बट नो वरीज, वन ऑफ माई स्टूडेंट, ही इज़ अ डॉक्टर, सो ही सेड इट वेरी ब्यूटीफुली कि शरीर को तो एक ना एक दिन ख़त्म ही होना है, और हमारा बॉडी जो है वो धीरे धीरे करके जो है मतलब सड़ रहा है, डीके हो रहा है, ख़त्म हो रहा है। तो जस्ट एन्जॉय इट, एक्सपीरियंस इट। सो या नथिंग टू वरी। एंड ऑल्सो इन भागवत गीता, एंड नॉट जस्ट इन भागवत गीता गाइज, मतलब हमारा ज़िंदगी तो यही है, आज है कल नहीं है। क्या पता कब किस वक्त ईश्वर जो है बुला ले और हमें जाना पड़े। लेकिन इसी चीज़ से जो है हम जो है मतलब उदास हो जाते हैं, इसी चीज़ के वजह से। एंड व्हाट आई एम नोटिसिंग कि ये मीटर काफ़ी धीरे धीरे जो है नीचे आता है। दैट इज़ नॉट सो गुड ब्रो, बट इट्स ओके। यस, ये धूप 4 बजे की धूप है। ओह माय गॉड, ईश्वर को तहे दिल से शुक्रिया। हमें धूप, हवा, धरती, आसमान और पानी से याद आया, मैं पानी पी के ही निकला हूँ, क्योंकि मैंने बताया कि मेरे सिर में जो है थोड़ी दर्द है। मतलब सो यो नाउ टॉकिंग अबाउट गाइस, इस दुनिया में हर किसी के ज़िंदगी में कष्ट है,
और आई बिलीव इस दुनिया में जितने भी लोग जो भी ज़िंदगी जी रहे हैं, कहीं ना कहीं उनके मन में जो है इच्छाएं और हैं कि कुछ ऐसे हो, वैसे होता, ये भी हो जाता, वो भी हो जाता, ये ऐसा नहीं होता. दिस इज़ द ट्रूथ ऑफ द लाइफ. सो व्हाट वी आर टॉकिंग इज़ गोइंग टू बी रियली रियली वेरी इंटरेस्टिंग. सो अगर हम चीज़ों को एक्सेप्ट करें द वे इट इज़, एंड अगर हम अपने इच्छाओं, अपने सोच पर, और कोई भी चीज़ हमारे वजह से हो या हमारे वजह से क्यों, या हमारे वजह से नहीं, मतलब हमारे हिसाब से हो, और कोई भी चीज़ हमारे हिसाब से क्यों नहीं हुआ, ऐसा वैसा. इमेजिन अगर हम सिर्फ चीज़ों को एक्सेप्ट कर रहे हैं और उसमें कोई सवाल या जवाब ही नहीं कर रहा. सो लाइक यू नो मैनी पीपल मस्ट बी वेरी मच फ्रस्ट्रेटेड. अभी जैसे ये देखो गाड़ी हमारी बंद हो गई. तो हमें जो है थोड़ा सा साइड लेना पड़ा. और एग्जैक्टली दिस बिकेम अ वेरी ग्रेट एग्जाम्पल गाइज. दिस एक्चुअली बिकेम अ वेरी वेरी ग्रेट एग्जाम्पल कि आपकी ज़िंदगी एक गाड़ी की तरह, जो कि हमारे कंट्रोल में नहीं है. जैसे मैं अभी, मतलब मुझे नहीं मालूम था कि ये गाड़ी इस तरीके से बंद हो जाएगी, और वो बंद हो गई. और हम उस वक्त क्या कर रहे थे? सवाल जवाब कर रहे थे. तो सवाल जवाब करते ही हमारी जो है गाड़ी बंद हो गई. और यही चीज़ ज़िंदगी भी है सर. आप सवाल जवाब कर रहे हैं, क्या पता इस तरीके से आपकी गाड़ी बंद हो गई. तो जितने भी दिन आप हैं, क्यों ना अच्छे तरीके से रहें, खुशियाँ बाँटें, प्यार बाँटें, जैसा मैं हमेशा बोलता हूँ. और किसी भी तरह का अपेक्षा जो है उसको त्याग दे. और ये चीज़ हो जाना, मतलब समझ लीजिए ज़िंदगी का जो है, ज़िंदगी का अद्भुत तरीके से जो है सफल हो जाना है. तो यही बात थी. आई होप आप बात समझ पाए. कांदीवली के लिए तो हम निकल चुके हैं. अभी आन्या का क्लास है. आज बेन का भी होने वाला था, लेकिन बेन थोड़े व्यस्त हैं. सो यो आई एम स्केर्ड कि मेरे हाथ जो है वो जल ना जाए. लेकिन हाँ, हम क्यों ही किसी चीज़ के ऐसे वैसे होने के लिए तकलीफ़ कर रहे हैं. लेट एवरीथिंग बी द वे इट इज़. हाँ. So the people those who are in trouble is only because they want to change something, or because they are not accepting that thing. So be among the one who will be accepting things, not among the one who will be willing to change things. And always remember, जब भी आप किसी चीज़ को बदलना चाहेंगे तो वो अपने स्वार्थ से ही करेंगे. तो यो So enjoy the view for a while. I am taking a pause. जब हम अपने वाणी को थोड़ी देर के लिए विराम दें.